अगर आपको अस्थमा और कफ की समस्या रहती है तो आपको इन दोनों फिंगर को जॉइंट करके और इस वाली फिंगर पर स्लाइटली अप डाउन प्रेशर के साथ मसाज करनी है। अगर आपके बॉडी में पेन रहता है तो आपको इस पॉइंट पर राउंडली क्लॉकवाइज मसाज करनी है। अगर आपको आंखों से धुंधला दिखता है और आंखों के आगे धुंधलापन आ जाता है, चक्कर आ जाता है, तो आपको इस पॉइंट पर मसाज करनी है। इस पॉइंट पर मसाज करने से आपको फ्लोटिंग गैस, पेट की समस्या से छुटकारा मिलेगा। इस तरह की उपयोगी जानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। याद रहे, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।